तो ये है कॉमन प्रॉब्लम थंडरबर्ड की। थंडरबर्ड नहीं, हालांकि क्लासिक और जो इलेक्ट्रा मॉडल है यहाँ पे भी सेम क्लाच आता है। तो सेम प्रॉब्लम क्या होता है कि जब भी हम लोग ऐसे स्टार्ट करने जाते हैं ऐसा काम करना बंद कर देता है। ऐसे भी अगर न्यूट्रल में भी रहेगा तो भी दिक्कत देगा, क्योंकि इसमें हुआ ये कि जब हमने देखा तब लगा कि क्लास स्विच का प्रॉब्लम होगा, क्लास स्विच चेंज कर लेते। क्लास स्विच चेंज भी किया, मैंने लाया भी था, पर उसके बाद पता चला ये प्रॉब्लम है जो सेल्फ कटर होता है, जो मतलब जो कट आउट होता है वो कट आउट ख़राब था। तो उसके बाद कट आउट ख़रीदा। कट आउट का प्राइस आया था लगभग 740 समथिंग। तो उसके बाद कट आउट चेंज किया। एक्चुअली कट आउट चेंज करने का जो प्रोसेस था वो काफ़ी लेंदी था, पर उसके बाद ये परफेक्टली वर्किंग कंडीशन में है अभी। अभी देखते हैं कैसा काम कर रहा है ये।